हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कोल्ड एंड फ्लू होम रेमेडीज, यानी सर्दी खांसी और जुकाम से है परेशान तो अपनाइए ये 15 घरेलू नुस्खे। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में ये हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे यानी होम रेमेडीज छिपे होते हैं, जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण 15 घरेलू नुस्खे। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदे नींबू के रस की बूंदे डाल लिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। जितना हो सके गर्म पानी पिए, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 2, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है, जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। नंबर 3, गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नंबर 4, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होगा। नंबर 5, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 6, आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं, जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। नंबर 7, अदरक और तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 8, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 9, अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा ले। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 10, लहसुन। लहसुन को घी में भून ले और गर्म ही खा ले। यह स्वाद में खराब हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नंबर 11, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल ले और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आम तौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। नंबर 12, अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से
खांसी को आराम मिलता है। नंबर 13, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। नंबर 14, गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। नंबर 15, गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है, लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन ना करें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। और आप लोगों को हमारी यह दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर आप न्यू हो तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।